सो गाइस देखिए यहाँ पे पेड़ के बीच में रहने के लिए जगह है। सो गाइस बड़ी मुशक्कत के साथ चले हुए हैं। आज सभी की हालत ख़राब हो गई है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्टिप चढ़ाई है, कुछ ज़्यादा ही चढ़ाई है यहाँ पे, क्योंकि मज़ा आ रहा है चलने का। ऐसी हालत हो गई है। चढ़ाई चढ़ते चढ़ते म्यूज़िक के साथ अच्छा कॉम्बिनेशन बना है, मज़ा आ रहा है म्यूज़िक के साथ चलने का। अभी पता नहीं कितना ट्रैक बाकी है यहाँ से। बहुत ज़्यादा कुछ थक के बैठे हुए हैं इधर। सो गाइस अभी तक 5:30 हो चुके हैं, लेकिन अभी तक हमारा ट्रैक जो पूरा नहीं हो पाया है। सभी की हालत खराब हो चुकी है, बैंड बज चुकी है सभी की। सो गाइस अभी इधर बैठे हैं थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए। बहुत ज़्यादा चढ़ाई है, ये देखिए इधर से और नीचे तक वो है। उधर अंकित भाई देखिए चढ़ रहे हैं। हमारे अलावा और कोई नहीं जा रहा इधर कैंपिंग के लिए। हम ही 4 पर्सन हैं जो इधर कैंपिंग करने के लिए जा रहे हैं। हाँ थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा, थकान ज़्यादा होगी, लेकिन वहाँ पे अपनी कैंपिंग करने का मज़ा कुछ अलग रहेगा। हाँ ये तो है। इतने बहुत ज़्यादा लंबा ट्रैक है, कम से कम 13-14 किलोमीटर होगा। बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है, बीच बीच में बहुत ऊंची चढ़ाइयाँ। देखिए अंकित भाई की हालत। हेलो दोस्तों, कैसे हो? ट्रैक काफ़ी लंबा है ये। एक तो वेट हमारे पास कम से कम 20-25 किलो एक पर्सन के पास होगा, किलो के करीब है एक पर्सन के पास। खुद का कैंप लगाएंगे और खाना भी खुद बनाएंगे। आज बनेगा हमारा हिमाचली कड़ू। बीच में होंगे आलू और चावल। आलू का कड़ू, ठीक है, आलू का कड़ू, खैरू भी बोलते हैं उसको। अभी बस आज तो चावल की 2-2 प्यालियाँ चलेंगी। आज फिलहाल तो एक प्याली चलती है। देखिए कितनी लंबी चढ़ाई है इधर से ऊपर तक। गुड इवनिंग गाइस। सो गाइस पहुंच गए हम खीर गंगा में। ये देख सकते हैं आप खीर गंगा का नज़ारा। सो गाइस देख सकते हैं आप यहाँ के नज़ारे। यहाँ पे आपको टेंट मिल जाएगा। हमने पूछा था यहाँ पे, टेंट बताया इन्होंने 800 रुपये 4 पर्सन का, 4 पर्सन का, और खाना 700 रुपीज़ सिर्फ नाइट और मॉर्निंग का, मतलब डिनर और ब्रेकफास्ट है। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा, लेकिन उस हिसाब से एक पर्सन का जो महंगा पड़ेगा। इसलिए हम ये टेंट ना लेके ये जो अपने वाले टेंट लेके आए थे हम केचुआ के, 3 पर्सन के थे, 2 टेंट हैं, वो हम यूज़ कर रहे हैं। आप अपने पहली वीडियो में भी देखा, तो हम इन्हीं को यहाँ तक लाए हैं। और यहाँ पे बन रहा है जो हमारा खाना। ये बैठे हैं हमारे गुलशन शेफ़, जो कि आज खाना बना रहे हैं।
और इधर चावल, ये देख सकते हैं आप टेंट, और एक टेंट इधर है, बैठे अंदर अपने अंकित भाई, हेलो रवि भाई। कैसे हो आप सब? यहाँ पे थोड़ा मौसम ठंडा है, इसलिए हमें जैकेट पहननी पड़ रही है। और यहाँ पे क्या है कि अगर आप यहाँ पर आना चाहते हैं, कोई कैंपिंग करना चाहता है, तो वो ऐसा है कि आप अपने साथ सिर्फ अपना जो गैस का स्टोव है और कैन वो साथ में लेके आए। और यहाँ पे जो है जैसे आपको टेंट मिलेगा तो 4 पर्सन के लिए 800 रुपये में मिल जाता है। चला, एक सिंगल टेंट होगा 4 पर्सन के लिए, वो 800 रुपये में मिलेगा। तो उसमें आप अपने पैसे सेविंग कर सकते हैं, और जो खाना है आपका वो आप खुद बना सकते हैं। जैसे आप पोर्टेबल आप एक अपना सिलेंडर साथ में लाएं, और एक हम बता दें जो गैस का कैन होता है वो एक कैन जो है कम से कम, मतलब अगर आप चिकन या आप चावल बना रहे हैं 4 बंदों के लिए, तो वो 2 टाइम मतलब आराम से निकाल देता है। 2 से ढाई बार जितना आपने मतलब खाना बनाओगे आप आराम से निकाल देता है। कोई भी आपका 225 ग्राम से ऊपर जो भी आपका कैन होगा, जैसे 210 ग्राम 225 ग्राम, तो हम एक आइडिया बता रहे हैं आपको, आप ऐसा कर सकते हैं। और यहाँ पे आप 800 रुपये दें, खाना अपना कहीं साइड में बना दें। और पानी की यहाँ सुविधा भी काफ़ी है। यहाँ पे हल्के से हल्के नालू हैं, ऊपर से पानी आता है, उनसे नल लेने से छोटे छोटे पहाड़ का बर्फ़ का पानी आता है, वो पाइप से होके आप आराम से यहाँ पानी और रह सकते हैं आप आराम से, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। पर यहाँ पे आने का समय है अप्रैल से लेके आप मई और जून तक, उसके बाद नहीं, बाद में ठंड हो जाती है, फिर काफ़ी ठंड होगी यहाँ पे। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। बाकी मौसम और जगह बड़ी अच्छी है। 12 या 13 किलोमीटर का ट्रैक है, काफ़ी मतलब इसमें चढ़ाई भी है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। ORS साथ में रखें अपना, और पानी की बोतल और चॉकलेट वगैरह हो गए, और कोई ड्रिंक वगैरह जैसे रियल का गुआवा का जूस हो गया, तो एक एनर्जी ड्रिंक मिलती रहती है। तो आप ऐसा करें तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो गाइज़ आप देख रहे हैं यहाँ पे टेंट में हम लाइट का भी जुगाड़ किया है। तो ये लाइट का भी जुगाड़ हम करके लाए हैं। ये सारा, ये देखिए, ये सारा लाइट का जुगाड़ हमने किया है। और ये हमने कहीं यहाँ से लाइट नहीं लिया है, ये देख सकते हैं आप। हमने ये सब कुछ पावर बैंक से चलाया है। ये हमारे पास गैस कैन ये मंगवाया था हमने ऑनलाइन अमेजोन से। ब्यूटेन गैस करना जरा जो मतलब अच्छा सा दिखे, 225 ग्राम का था ये। तो ये 2 या मतलब 2 टाइम से ज़्यादा ही खाना बना रहा है हमारे लिए, काफ़ी अच्छा है। और हमारे पास एक छोटा सा चूल्हा है, उसमें हम लगा रहे हैं इसे। तो ये आप ले सकते हैं अमेजोन से, ये आराम से कैंपिंग कर सकते हैं कहीं। सो गाइस देख सकते हैं आप यहाँ पे अपनी कैंपिंग करने का कुछ अलग ही नज़ारा है। और यहाँ पे ये देखिए, और इधर, और यहाँ इधर जैसे ही मंदिर है जो ऊपर है जाके, जहाँ पे हम मॉर्निंग में जाएंगे। और यहाँ पे भी ऊपर कैंपिंग साइट है। और यहाँ पे कुछ एरिया थोड़ा सा खुला था, मतलब यहाँ पे भी किसी टाइम कैंपिंग साइट होगी, लेकिन अभी नहीं थी। तो हमने ये वाला एरिया ढूंढ के यहाँ पे कैंपिंग करना शुरू कर दिया। अभी देखते हैं बाकी यहाँ का कैसा रहता है आज का स्टे। कल तो बहुत अच्छा निकला था, कल तो हम वहाँ पे कोई था नहीं, अकेले थे जंगल में। बहुत मज़ा आया आज खाना खाने का। अपना देसी तरीके से कड़ी बनाई थी आलू के साथ, और चावल थे, क्या मज़ा आया। बहुत ज़्यादा पेट भरने के बाद और ज़्यादा खाया, मज़ा बहुत आया। बेशक पूरा दिन थके थे, लेकिन पूरी थकान जो वो दूर हो गई। अभी देखते हैं, सोएंगे अभी थोड़ी देर में, तब तक थोड़ा सा नाच गाना कर लेते हैं, क्योंकि उधर भी नाच गाना चल रहा है। तो उनको देख के फिर हमारा भी नाच गाना करने का मन कर रहा है। अंकित भाई इधर तैयार हो रहे हैं नाचने के लिए। केड़ा पिंड शहर तेरा तू मैनू दस सोहणीए लगदी वा
लगदी लाहौर दिया जिस हिसाब न हसदी आ ओ लगदी पंजाब दिया जिस हिसाब न हकदी आ ओ लगदी लाहौर दिया जिस हिसाब न हसदी आ कुड़ी दा पता करो केड़े पिंड दिया केड़े शहर दिया मुंडियां नू पागल कर दिया जिस हिसाब न चल दिया ओ लगदी लाहौर दिया जिस हिसाब न हस दिया मुड़ी दा पता करो केड़े पिंड करो पता करो पता करो पता करो कातिल अदावा तुम बचना मैं चाहवा पर बच भी ना पावा की करा संगदार रवावा दिल मंगदार रवावा पर भूल भी ना पावा की करा दिल्ली जान खराया स्टाइल मेरा खराया इंप्रेशन करती है मैंने तेरी बात सुनी है लख कोशिश कर ले पर मैं ना नहीं हो से दीवानी रात। सो गाइस अभी हम खाना खुना खा के फ्री हो गए हैं, अभी थोड़ी देर में सोने की तैयारी की, थोड़ा एंजॉय कर रहा है। किसी की आंखों से किसी की बात I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. सिमरेला ओ सिमरेला तेरे उते आया दिल मेरा घुंघरू पाके नचाया आज ताला कच्चड़ पाया तेरा सारा ही पीछे लाया तेरा सारा ही पीछे लाया तेरा तक के गोरी है नैन जमनी कुड़ी बंदली बिजली के ओ जीने उते करदी बचदा भी कख नहीं तारे भी डर के रैन सिमरेला अप्सरा कन्ना दे विच वालियां जुल्फां कालियां कालियां नीलियां पता नहीं किधरों पाड़ियां गोरा गोरा चामी गोरा गोरा चामी जिवें ठंड च रामी बड़े जादू उसको पलकां तिखियां तिखियां ते अखां निक्कियां निक्कियां चंदन दा लगदी वाग पई तेरी सुत्ती किस्मत जाग पई अच्छे मुंडा गुस्सा तो गल बात तेरी
ਦੀ ਕੁੜੀ ਬਦਲਾਂ ਦੀ ਪੈਂਟ ਸਾਥ ਨੂੰ ਬਿਜਲੀ ਬਿਜਲੀ ਕਹਿ ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਗਿਰਦੀ ਵੱਜਦਾ ਨੀ ਕੱਖ ਨੀ ਤਾਰੇ ਹੀ ਲੱਗੇ तेरा गाना बजेरी गोजरियो मुनी गलिया बिंदरा गाना बजेरी गोजरियो मुनी गलिया बिंदरा गाना बजेरी गोजरियो अब्बू गलिया बिंदरा गाना बजेरी गोजरियो गुजरी दिया मैरी उठी होया मनारी प्यारी हाँ उठन दिया गुजरी दिया मैरी उठी होया मनारी प्यारी हाँ उठी करे गुजरी वो बारा जो आई मुझरुआ पैनड़ आई हाँ उठी करे गुजरी वो बारा जो in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. And I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. सालनुआ पैनड़ आई हाँ नाई वो पाई वो बड़े होई वो तियारा दुद्धा
शहर तेरा तू मैनू दस सोहणीए ओ लगदी लाहौर दिया जिस हिसाब न हसदी आ ओ लगदी पंजाब दिया जिस हिसाब न हसदी आ लाहौर दिया जिस हिसाब न हसदी आ कुड़ी दा पता करो केड़े पिंड दिया केड़े शहर दिया ओ लगदी लाहौर दिया जिस हिसाब न हसदी आ ओ लगदी पंजाब दिया जिस हिसाब न हसदी आ दिल्ली दा बकरा ओ लगदी लाहौर दिया जिस हिसाब न हसदी आ कुड़ी दा पता करो केड़े पिंड पता करो को भी सनम मुझसे शिकायत होगी महबूब आते 3-4 बॉयफ्रेंड ये भी हम बात छोड़ो एक यार तो दूजा तैयार मेरी तरह तू आहे भरे तू भी किसी से प्यार करे तूने सनम खाए तू जाना के न तुझसे भी इनायत होगी आज रुसवा तेरी गलियों में मोहब्बत होगी Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concern. ਜਿਸ ਵਾਲੇ ਸੋਹਣਿਆ ਵਾਲਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵੱਲ ਜਿੱਤ ਵਾਲੇ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮਰਨਾ ਜਿਉਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹਾਏ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਬੜਾ ਹੀ ਮਨਾਉਣਾ ਲੱਗਦਾ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਜੱਟਾ ਹੋਰ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਕੋ ਟੱਕ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨੂੰ ਬੰਨ ਵਿਖਿਆ ਦਿੱਲੀ ਹਰੀ ਆਜਾ ਠੀਕ ਬਣਾ ਜਾ ਪੈਰ ਜਦੋਂ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਠੋਕਦੇ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਟੇਡਾ ਟੇਡਾ ਤੱਕਦੇ ਸ਼ਕਲਾਂ ਤੋਂ ਲੱਗਦੇ ਜੋ ਭੋਲੇ ਬਲੀਏ ਡੈਡਲੀ ਨੇ ਹੈਡ 'ਚ ਖਿਆਲ ਰੱਖਦੇ ਸ਼ਕਲਾਂ ਤੋਂ ਲੱਗਦੇ ਜੋ ਭੋਲੇ ਬਲੀਏ ਡੈਡਲੀ ਨੇ ਹੈਡ 'ਚ ਖਿਆਲ ਰੱਖਦੇ ਵਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣੀ ਨਹੀਂ ਅੱਗ ਨਾਲ ਦਾ ਬਲੱਡ ਪਿੰਡੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਸ਼ੀਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਵੇਖੇ ਉੱਤੇ ਆਏ ਆ ਸਾਡੀ ਕਿੱਡੀ ਗੱਲ ਬਾਤ ਜੱਜ ਕੀਤੀ ਜਾਣੀ ਨਹੀਂ ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ ਗੋਲੀ ਉੱਤੇ
ਇੱਕ ਵੱਜਣੀ ਕੱਲ ਮੈਂ ਪਾੜੂਗੀ ਵੈਸੇ ਟਾਮੀ ਬੱਲੀਏ ਡਰਦੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪਾਟੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕੱਜਣੀ ਤੋੜਨੇ ਨੂੰ ਫੇਰ ਤੇ ਸੀ ਹੌਸਲਾ ਮੇਰਾ ਬੈਠੇ ਨੱਟੀ ਉੱਤੇ ਸਾਲੇ ਰਹਿਣ ਮੱਚ ਤੇ Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking clout, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease.